अगर आप अपनी बिल्ली के नाखून निकालना चाहते हैं, तो उसके पैर की आखिरी हड्डी पूरी तरह से काट दी जाती है और निकाल ली जाती है। फिर उसके टेंडन्स और लिगामेंट्स को भी काट दिया जाता है, जिससे नाखून पूरी तरह से निकल जाते हैं। जैसे जैसे ये ठीक होते हैं, बिल्ली को दर्द का सामना होता है, क्योंकि उसे कटे हुए पंजों के साथ चलना सीखना पड़ता है। इसे संतुलन, कूदने और चलने में कठिनाई होती है, जो लंबी अवधि के आंदोलन समस्याएं पैदा कर सकती हैं। और जब ये पूरी तरह से ठीक हो जाती है, तब भी बिल्ली को लगातार दर्द और जोड़ों का दर्द हो सकता है।